दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सैमसंग A02 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले अपने इसका सिम ट्रे निकालना है। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दे। तो उसी सिम वाली जगह पर नाखून या ओपनर वगैरह को सादे या से आपको रास्ता आसानी से मिल जाएगा और आपका यह बैक कवर आसानी से खुल जाएगा। बैक कवर खोलने के बाद इसके सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका जो सब बोर्ड है इस पे जो जैक है लगे हुए, चार्जिंग फ्लैश टिप वाला जैक, एंटीना केबल का जैक, वो उतार दे। वो उतारने के बाद इसके नीचे ये लाउड स्पीकर है, इसको बाहर निकाल दे। तो दोस्तों हो सके इसको थोड़ा सा गर्म कर दे तो ये आसानी से निकल जाएगा। तो दोस्तों ये इसका लाउड स्पीकर है। अभी इसमें दूसरा नया लाउड स्पीकर लगा ले। इसको बिल्कुल उस तरह लगाना है जिस तरह ये लगा हुआ था। नया लाउड स्पीकर लगाने के बाद इसका जो चार्जिंग वाला बोर्ड है वो लगा ले और इस पर एंटीना केबल का जैक लगा ले। अब इस पर एक कवर लगा ले। कवर लगाने के बाद इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर कवर लगा ले। तो कवर इस पर बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा। ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। और आखिर में इसमें सिम ट्रे लगा ले।